आपने क्या करना है, जब आपका पीसी ऑन होता है, स्क्रीन डिस्प्ले भी ठीक है, लेकिन बीप साउंड पड़ी रहती है, बार बार बीप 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 इस तरह से चलता रहता है, उसको ठीक कैसे करना है ये मैं इसका तरीका बता रहा हूँ आपको। तो सबसे पहले अगर आपका पीसी में भी इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, विदाउट रेड लाइट ये ब्लिंक कर रहा है, ब्लिंक नहीं कर रहा और ऑन भी नहीं हो रहा, बूट नहीं कर रहा, तो आपने क्या करना है, इस बोर्ड को बाहर निकाल लेना है। ऐसे ये सोल्यूशन नहीं होना। ये मेरा ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है, बोर्ड को निकालने के लिए ग्राफिक कार्ड को हटाना ज़रूरी है। तो मैं पहले ये निकालता हूँ। ये देखें मेरे नट बोल्ट्स जो लगे हुए हैं, ये देखें, इनको मैं डिफरेंट तरीके से जो मेरे पास रिसोर्सेज हैं उन रिसोर्सेज को यूज़ करते हुए मैं ये देखें इनको निकालता हूँ। इससे ये इजी हो जाएगा, ये भी लूज़ हो जाएगा। ये देखें, ये देखें अब ये ईज़ हो गया है। यहाँ से ये नट बाहर और एक यहाँ पे भी लगा हुआ था, ये भी मैं निकाल लेता हूँ और इसमें रख लेता हूँ ताकि ये वेस्ट ना हो जाए। इसको क्लोज कर देता हूँ। अब इस ग्राफिक कार्ड को मैं बाहर निकाल लेता हूँ। ये देखिए मैंने ग्राफिक कार्ड निकाल लिया है, मेरे पास है। अब दूसरा काम वायर्स को डिस्कनेक्ट करना है, ये मैं कर लेता हूँ। ये देखें इस तरह से सारी वायर्स को मैं, रैम्स को मैंने पहले ही निकाल लिया है। मेरा मकसद सिर्फ बोर्ड को यहाँ से ख़त्म करना है। ये देखें ये वायर्स, जो वायर यहाँ पे लगी हुई हैं, वाइट वाली वाइट से निकाल ली है, ये वाली यहाँ से निकाल लेते हैं। ऑलमोस्ट बोर्ड यहाँ से, ये हार्ड डिस्क की वायर है, डाटा केबल जिसे कहा जाता है, इससे इसको डाटा दिया जाता है। इसको निकालते हैं। ये पावर सप्लाई है, पावर सप्लाई को भी यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देते हैं। ये देखें पावर सप्लाई भी डिस्कनेक्ट हो गई। अब बिल्कुल ये ईज़ हो गया है पीसी। ये दो वायर्स और लगी हुई हैं, इनको भी मैं यहाँ से हटा लेता हूँ। ये देखें, इसके अलावा ये ऑलमोस्ट, ये देखें आपके सामने येलो से येलो निकाली है, ग्रीन से ग्रीन निकाली है। आपने भी इस तरह की एहतियात करनी है, एहतियात करते हुए इनको बाहर निकाल लेना है। और ये जो वाइट है इसको वाइट से निकाल लेना है, ये जो ब्लैक है इसको ब्लैक से, बिल्कुल परफेक्टली। ऑलमोस्ट ये देखें पीसी फ्री हो चुका है। सिर्फ ये स्पीकर वाली वायर लगी हुई है, फ़ैन वाली, इसको भी निकाल लेते हैं। कोशिश करनी है कि आपने वायर्स को पकड़ के बाहर नहीं निकालना। वायर्स को पकड़ के बाहर निकालने से वायर डिस्कनेक्ट हो सकती है। स्पीकर वायर्स भी निकाल लिए। अब यहाँ से इसको उठा लेते हैं। ये नट बोल्ट्स यहाँ से खोल लेने हैं। प्रोसेसर को भी आपने इस तरह से खोल लेना है, इस तरह से मैं खोल रहा हूँ। लेकिन आपने एहतियात करनी है कि किसी भी नट बोल्ट को ओपन करते हुए कोई भी जो ट्रांजिस्टर्स हैं उन पे कोई चीज़ ना लगे, तो भी आपने थोड़ा सा ख्याल करना है। अब आपने इस बोर्ड को उठा लेना यहाँ से। ये मैं घर में ही इसको रिपेयर करना चाह रहा हूँ। इस वक्त बोर्ड मेरे पास है, बिल्कुल वहाँ से मैंने निकाल लिया है और ये ब्रश में लाया हूँ। पहले इसको खुश्क ऐसे ही लगाना है, उसके बाद मैं आपको कुछ बताऊँगा। उसको यूज़ करते हुए आपने अप्लाई करना है, घर में ही रिपेयर करना है। बीप साउंड आती है विदाउट रेड लाइट, उसके लिए यहाँ पे अक्सर ऐसा होता है कि नमी पैदा हो जाती है। तो जो बीप साउंड होती है वो बाज़ दफ़ा रैम की वजह से होती है, अगर रेड लाइट हो
तो अब आपने क्या करना है, जब आपका पीसी ऑन होता है, स्क्रीन डिस्प्ले भी ठीक है, लेकिन बीप साउंड पड़ी रहती है, बार बार बीप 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 इस तरह से चलता रहता है, उसको ठीक कैसे करना है ये मैं इसका तरीका बता रहा हूँ आपको। अब आपने क्लीन करना है बिल्कुल इस तरीके से जैसे मैं कर रहा हूँ, आराम से। ये देखिए यहाँ पे नमी है, नमी इस तरह से खत्म हो जाएगी। इन पोर्ट्स में लगाना है आपने। इन पोर्ट्स को इसी तरह से आप यहाँ से वॉश कर लें। सारी यहाँ पे नमी है। आपको नजर आ रही होगी नमी। बिल्कुल आराम से करना है ताकि जो ट्रांजिस्टर्स लगे हुए हैं इन पे कोई भी इफेक्ट ना आए, इन पर इस ब्रश का कोई भी बस मट्टी जो डस्ट यहाँ पे है वो तो हट जाए, लेकिन कोई और कोई असर ना आए इस पर। ये देखें इस तरह से इसको नीट करना है आपने, टारगेटेड नीट। प्रोसेसर को भी आप निकाल लें इस तरह से। यहाँ पर भी आप सफाई कर लें। बिल्कुल ठीक पड़ा है, लेकिन फिर भी आप कर लेंगे इसका। फिर इसको आप वापस एहतियात से रख दें ऐसे ही। अब आप थोड़ा सा पेट्रोल लें और उससे इसको धो लें, वॉश कर लें। ये बिल्कुल इस तरह से आपको अप्लाई करना है, पूरी ऐसे प्रॉपर। ये वॉश हो चुका है। अब आपने इसको धूप में रख देना है, जहाँ पर अच्छी सी धूप लगे इसको। ये देखिए लाइक दिस, इस तरह से आपने धूप में रखना है कि इसको प्रॉपर धूप लगे। ये देखिए प्रॉपर धूप इसको लग रही है, थोड़ी देर इसको हीट मिलेगी। अब इसको आप वापस लगा दें। ये जिस तरह से आपने उतारे थे वैसे ही आप इनको रीएडजस्ट कर दें और इनको फिक्स कर दें। लेकिन सबसे पहले काम ये होता है कि अपने निकाल के उनको ऐसे करके के लिए निकालें ताकि वो ठीक रहे और टेंशन ना हो, परेशानी ना हो और ये ना हो इस तरह से। और एडजस्ट भी होता है, मैं इसे बीच में निकालता हूँ ये इस तरह से। अभी एक ही सीट एडजस्ट हो जाएगा तो फिर प्रॉब्लम बोलने है कि वो नहीं होगा। मैं इसको लगाता हूँ ऐसे। इसको अपनी जगह पे रखें जैसे आपने निकाला था। तो फाइनली सिस्टम ऑन हो गया। अभी इसमें जो हमें प्रॉब्लम आ रही थी चेक वीडियो केबल की वो सॉल्व हो गई है बिल्कुल। सिस्टम ऑन हो गया, जो प्रॉब्लम थी चेक वीडियो केबल की वो सॉल्व हो गई।